छुआ मानकर ठंडा खास होची कॉमन प्रॉब्लम। तो आपण गोटे काम करेंगे जदि आपण छुआ को ठंडा खास कि कफ हो ताहले आपण एमती एहीपरी चिकित्सा आपण दे पारिबे घरे जोटा कि कहती देसी चिकित्सा। तो ये आप देखिपुं मोर जेजेमा हेबे तो ये एबे मो छुआ को एमती ट्रीट कर देसी उपचार रे। तो आपण मेडिसिन देबे, मेडिसिन दबा बंद करेंगे, बस मेडिसिन देबे प्लस घरोई चिकित्सा देबे जहाँफल कि छुआ जल्दी रिकवरी बॉडी लगातु कि तार कले भी चलो कि मन रखि छाती के भी सोरिष तेल आप मालिश करेंगे। छाती किंतु सोरिष तेल मालिश करने द्वारा कफ गुड़ा कौन होता है सुखी जाए छाती भितर जहाँफल कि कफ गुड़ा बाहर न थाए। माँ तो दिन सेक देलानी तू चटुटे खाली तेल टे साड़ी दौन गोड़ जोड़ाक फेर कह गोड़ जोड़ाक धरिकी तेल लगाती आदि आप पादरे हाथ में मानते पापुली सोरिष तेल लगाती ताहले कफ गुड़ा ऑटोमेटिक से बाहरी जाए प्लस मेडिसिन ट्रीटमेंट रे भी कफ गुड़ा सब बाहरी जाए। अरे आनिया को नहीं धुआं हो बोली कहीं नड़िया कत गुड़ा आखि देखो एत जोरे ठंडा होती आखिर देख केमती लेंजरा दूसरी लुह पुह बाहरिकी आखि पूरा लुहरे पूरा भर्ती मजा लगुच। तो ठीक यहीपरी पद्धति आपण छुआ को ट्रीटमेंट करंतु घरोई उपचार रे ता सहित मेडिसिन भी दियंतु। कौन लगुच कि मामा मामा कौन लगुच भल लगुच कौन लगुच बेटा कौन लो कौन देखुच व्यस्त होना तो यहाँ कर सारा बहुत भल लगे आहरी छोट छुआंकर ठंडा खास ज्वर झाड़ा बांती ये सब कॉमन थाए। तो ये बहुत भल मेडिसिन तो मु भी डॉक्टर को बहुत भल डॉक्टर जड़े आमर ये तो छोट छुआंकर फाइनली छुआपाई जो मेडिसिन बहुत ही भल बहुत काम जल्दी काम कर जाए। तो आपन जदि कहे से मेडिसिन मैं आपन सहित शेयर करी आपन चाहिए डॉक्टर सहित कंसल्ट करके भी मेडिसिन आनिक दे पारिबे। तापरे मो भी जो मेडिसिन आपन सहित शेयर करी आपन चाहिए डॉक्टर को से मेडिसिन को देखी सारा पर तांकर कंसल्ट नहीं कि आपन मेडिसिन को बेबी को देबे खाइबा पई। हाथ बा तातुजी खाइबु ना एज हिसाब रे मंथ हिसाब रे छुआ मानकर मेडिसिन अलग थाए। तो आपण मानकर जदि कमेंट आसला मु ता विषय रे आपण मानको सी कोन कहबो कोनी कहबो मते ठंडा हेजी मो जेजे आई मोर नाक से कुची आडे नाक सीधा करिया पई। छोट छुआंकर ना कफटा जेते शीघ्र बाहर जीव भल आम बड़ लोकंकर कौन कफ आम निजे निजे बाहर कर दौचे कि से जो छोट छुआटा तो कफ से निजे बाहर कर पारिबनी से आम मेडिसिन आमती घरोई ट्रीटमेंट द्वारा तार कफ सबको आम ही बाहर कर पारिबा। तो छाती रे कफ जमा होकर रहिले टोटाली भल नुहे ना। तो देखो आपड़ यहीपरी भाव घरे ट्रीटमेंट करंतु डॉक्टर को कंसल्ट करके मेडिसिन निहाती आणंतु आपण बेबी को दियंतु। देखो जो ना दिमासिकर छुआ से स्ट्रांग हो गलानी हाँ ता बेक पूरा सीधा हो गलानी पूरा दी मासिकिया छुआ के बसी धको देखु पूरा स्ट्रेट रे मालिश पूरा ठीक पाउची नहीं एमती मालिश करिया छोट छुआ को।